Hello everyone, welcome back to Equipoise Classes. I am Surbhi and as you all know, we are currently doing Introductory Macroeconomics course. So till now, what have we covered? We have covered National Income Accounting. So we covered 7 videos in the explanation and 1 video solving NCERT questions of that particular chapter. What chapter is it? The source is NCERT Introductory Macroeconomics for Class 12th, Chapter 2 and the back questions of that chapter. Okay, so this is covered. Then we have covered money and banking, and now we started with aggregate demand, aggregate supply and determination of equilibrium. So we covered one video of that topic as well, covering the major topics like MPC, MPS and you know what is AD, what is AS and determining the equilibrium through saving and investment approach and ADAS approach, then what is investment multiplier. So we have covered all these topics in details. So if you are thinking where are these topics, well, these are the videos which are uploaded on the channel itself. But if you find any problem, you can always find the link in the description box below. And for any queries, the comment section is always open. So, you know, just to grow our family, do like, share and subscribe to the videos so that you're always notified whenever my next video is uploaded, or, you know, you can get the chapter and you can be the first person to see the video. So always just like, share and subscribe the videos. Okay, so this was the mandatory thing which is done. So now we are going to cover the next major aspect of aggregate demand, aggregate supply, which is of excess demand and excess supply, which itself goes to the inflationary gap, deflationary gap. Okay, inflation and deflation is explained in the topic itself. And then how to correct that problem? You know, there is a problem, you know, because economy should be in equilibrium, right? AD should be equal to AS. What is AD? Aggregate demand. What is AS? Aggregate supply. So what is supplied should be equal to what is demanded, and what is demanded in aggregate, which is total by the economy, should be equal to what is supplied in total. Okay, we know this drill that okay, equilibrium should be there, right? But then there are certain problems of say excess demand or you know deficient demand. Maybe it can happen that demand is less than what demand should be, because your supply is always 45 degree line. So what determines the equilibrium is what is your AD, at which level is your AD, and AD is what? We studied the components in the last video that AD is consumption and investment, right? So when we study about that, so we should know there might occur some problems due to which the economy is not in equilibrium, right? The problem can be of excess demand, demand se thoda zyada ho sakta hai, supply jitna hai usse zyada demand ho sakta hai, ya deficient demand, demand kam ho sakta hai, right? Ye do hi dikkat ho sakti hai, kyunki supply to aapki 45 degree hai, supply nahi change ho rahi, supply utni ho rahi hai. आपकी डिमांड कितनी है ये डिसाइड कर रहा है कि आपकी इकोनॉमी इक्विलिब्रियम में है या नहीं है. तो अब हमें पता है क्या होना चाहिए, फिर हमें पता है कि प्रॉब्लम क्या आ रही है और उस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करते हैं, हम ये समझेंगे. ठीक है, तो आज ये वीडियो में हम पूरा यही टॉपिक कवर करेंगे. सो सबसे पहले हम आते हैं हमारा एक्सेस डिमांड पे. एक्सेस डिमांड से क्या समझ आ रहा है? योर डिमांड इज हायर देन व्हाट इट शुड बी, राइट? ऑल्सो हम यहाँ पे अब जब भी बात करेंगे ना हमारे आउटपुट या इनकम की, जो भी आउटपुट इनकम है, तो जो इक्विलिब्रियम लेवल ऑफ आउटपुट होगा हम बोलेंगे वो फुल एम्प्लॉयमेंट है. फुल एम्प्लॉयमेंट का क्या मतलब हुआ? फुल एम्प्लॉयमेंट का आपका मतलब हुआ कि सारे रिसोर्सेज है ना, फैक्टर्स जो आपने है वो प्रोडक्शन में लगा दिया, अब फुल्ली एम्प्लॉयड है, अब आगे कोई स्कोप नहीं बचा, कोई भी अनएम्प्लॉयड नहीं है. रिसोर्स, जितने भी रिसोर्सेज अवेलेबल थे वो आपने सारे प्रोडक्शन में लगा दिए. ओके, इकोनॉमी इज एट फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल, विच मीन्स दैट देर इज नो अनएम्प्लॉयमेंट, नो इनवॉलेंटरी अनएम्प्लॉयमेंट, कि कोई काम ढूंढ रहा है और उसे नहीं मिल रहा, ऐसा नहीं है मार्केट में. सब जो काम ढूंढ रहा है उसे काम मिल रहा है, यानी फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल. बहुत हाइपोथेटिकल लगता है, सुनने में लगता है कि अजम्पशन बहुत अजीब है, ऐसा होता है नहीं होता. हम अभी के लिए अज्यूम करेंगे कि जहां आपका इक्विलिब्रियम आ जाता है, यानी एडी इज इक्वल टू एस हो जाता है, वो लेवल होता है फुल एम्प्लॉयमेंट. जहां पे आपकी डिमांड इक्वल टू सप्लाई आ गई है, इसका मतलब है कि उस पॉइंट पे जो आपका नेशनल इनकम है या जो आपकी आउटपुट है वो फुल्ली एम्प्लॉयड है. ओके,
तो ये हमारा अजम्पशन है। तो ये अब आपने यहाँ पे देखा हम एक्सेस डिमांड की बात कर रहे हैं, तो आपका एग्रीगेट डिमांड जैसे हमने पहले पढ़ा था एडी हो गया सी प्लस आई और आपका एएस यहाँ से हो गया 45 डिग्री लाइन। सिर्फ हम ब्लू लाइंस को देखो, अभी ब्लैक लाइंस इग्नोर करो, ब्लू लाइन को देखो, सिर्फ ब्लू ग्राफ को देखो, तो आपको यहाँ पे समझ आएगा एडी एएस, जहां पे एडी इज इक्वल टू एएस है हमने उस पॉइंट को नाम दिया एफ। एडी एएस पे जो हमारा आउटपुट है वो फुल एम्प्लॉयमेंट आउटपुट हो गया, वो हो गया वाई। ओके सिंपल, ये हम लास्ट वीडियो में भी कवर कर चुके हैं, इसमें कोई डिटेल एक्सप्लेनेशन नहीं चाहिए। अब प्रॉब्लम कहाँ आ रही है, ये इकोनॉमी जो ब्लू ग्राफ है ये आपका इकोनॉमी में सिचुएशन होनी चाहिए लेकिन ये नहीं है। और क्यों नहीं है, क्या हुआ, इन्वेस्टमेंट बढ़ गई, इन्वेस्टमेंट इकोनॉमी में बढ़ गई, किसी ने कोई आई नई फॉर्म उसने इन्वेस्ट कर दिया। अब इन्वेस्टमेंट बढ़ते ही एडी क्या होता है, सी प्लस आई, आई चेंज हो गया और आई बढ़ गया, तो जब आई बढ़ा तो एडी भी बढ़ गया, राइट। एडी बढ़ने से क्या हुआ, अब इस ब्लैक डॉटेड लाइन को देखो, आपका एग्रीगेट डिमांड शिफ्ट हो गई और ऊपर चली गई, और जो नई वाली इक्वेशन है वो है एडी वन इज इक्वल टू सी प्लस आई, ये तो पहले ही थी, प्लस डेल्टा आई। डेल्टा आई क्या है, जो आपका इन्वेस्टमेंट में चेंज आया है विच इज पॉजिटिव चेंज, राइट, क्योंकि इन्वेस्टमेंट इंक्रीज हुई है, इंक्रीज मतलब पॉजिटिव चेंज। यहां देखो जो ये शिफ्ट हो रहा है ना, आपका पैरेलल शिफ्ट आ रहा है, और ये शिफ्ट जो है आपका ये इक्वल है इन्वेस्टमेंट के, कितनी इन्वेस्टमेंट हुई उतना ही एडी शिफ्ट हो गया, राइट। तो अब आप देखो जो नया एडी है और नया एएस है, ये अगर हम देखें तो ये आउटपुट लेवल होना चाहिए, लेकिन जो हमारा इक्विलिब्रियम आउटपुट है फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल वो यहां है। तो अब हम फुल एम्प्लॉयमेंट पे आते हैं, क्योंकि भाई इससे ज्यादा एम्प्लॉय करने के लिए हमारे पास है ही नहीं, हम कहां से लाए इतना, हम वापस यहां देखते हैं। तो अगर हम यहां देखेंगे ना, तो हमारा एडी इज इक्वल टू एएस एफ पे था, लेकिन नया एडी आने के बाद इस आउटपुट पे हम यहां पर हैं, एडी पे अब हम यहां पर हैं। तो जो ये गैप है ना, डिफरेंस, इसको कहते हैं इन्फ्लेशनरी गैप। इन्फ्लेशनरी गैप क्यों कहेंगे, क्योंकि यहां पे आपका एडी जो है इज हायर देन एग्रीगेट सप्लाई, जो न्यू एडी है वो आपका ज्यादा है। क्या मतलब हुआ उसका, सिंपल लैंग्वेज में आपकी डिमांड ज्यादा हो गई है अचानक से और आपकी सप्लाई कम रह गई है। तो वही जो हमने सीखा था लास्ट वीडियो में कि जब आपकी सप्लाई लिमिटेड है तो जितने आपके पास गुड्स हैं आप उन्हीं का प्राइस बढ़ा दोगे, प्राइस बढ़ा दोगे, और प्राइस बढ़ने से क्या होता है, इन्फ्लेशन, द रेट ऑफ चेंज इन राइज इन प्राइस इज व्हाट, नथिंग एल्स बट इन्फ्लेशन। तो जो गैप आ जाता है ना इकोनॉमी में डिमांड ज्यादा होने की वजह से और सप्लाई कम होने की वजह से, जब प्राइसेस बढ़ने लगते हैं और जो एक गैप आ जाता है डिमांड सप्लाई का फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल पे, वो हो गया आपका इन्फ्लेशनरी गैप, जिसको मैंने शॉर्ट में लिख दिया आईजी, राइट। कितना है आईजी, जीएफ, ये जी पॉइंट है, ये एफ है, ये गैप है आईजी, राइट। तो ये आपका एक्सेस डिमांड है। तो यहाँ पे मीनिंग देख लेते हैं, मीनिंग क्या होता है, एक्सेस डिमांड तब होती है जब आपका एडी इज हायर देन एएस, आपकी डिमांड ज्यादा हो गई है इकोनॉमी में और आपकी सप्लाई कम रह गई है, तो एक्सेस डिमांड हो गई है, सिंपल। ये तो समझ ही आ रहा है, एक्सेस डिमांड वर्ड से ही समझ आ रहा है। तो एट फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल ये हो गया आपका एडी। उसके बाद यहाँ पे एडी राइजेस एंड एडी कर्व शिफ्ट्स अप। एडी बढ़ा, क्यों बढ़ा, इन्वेस्टमेंट बढ़ी और एडी शिफ्ट हो गया, हमने ग्राफ में देख लिया ये सारा। इन्फ्लेशनरी गैप इज द एक्सटेंट और डिफरेंस बिटवीन न्यू हायर एडी एंड ओरिजिनल एडी एट फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल। सिंपल, आपको लाइन लगेंगी बहुत ज्यादा है, क्या है, कुछ नहीं कह रहा वो, आपको यही कह रहा है कि फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल आपका ये है, इस पे जो आपका गैप है नए एडी में और आपका पुराने एडी में, जो आपका इन्फ्लेशनरी पुराना एडी है नया एडी है फुल एम्प्लॉयमेंट पे, जो इसका डिफरेंस है वो क्या हुआ, इन्फ्लेशनरी गैप, ठीक है। तो इन्फ्लेशनरी गैप को वो यही बता रहा है, एक्सेस डिमांड एक्सप्लेन्स इन्फ्लेशन, सिंपल। ये भी मैंने आपको बता दिया कि जब ज्यादा डिमांड होती है तो इन्फ्लेशन कैसे समझ आती है, ज्यादा डिमांड है सप्लाई कम है तो जितने प्रोडक्ट्स हैं उतने के ही प्राइस बढ़ा दोगे और लोग देंगे भी क्योंकि लोग डिमांड कर रहे हैं ज्यादा, ओके। ये सिंपल टर्म्स में आपका मतलब हो गया। अब इससे इफेक्ट्स क्या क्या होते हैं, इसके इफेक्ट से पहले हम डेफिशिएंट डिमांड समझते हैं, या उसमें चलो इफेक्ट्स भी अभी देख लेते हैं। इसके इफेक्ट से क्या होता है, राइज इन प्राइसेस,
एज सिंपल एज दैट. आपको बता दिया मैंने कि प्राइस राइज हो रहा है, तभी तो इन्फ्लेशनरी गैप बन रहा है. तो प्राइस राइज हो रहा है, प्रोड्यूसर्स अर्निंग अबनॉर्मल प्रॉफिट. कैसे? क्योंकि प्रोड्यूसर्स के पास जितने गुड्स हैं उन्हें पता है कम है और डिमांड उनसे कहीं ज़्यादा है. तो प्रोड्यूसर्स ने स्मार्ट मूव दिखाया, प्राइसेस चेंज किए, प्राइसेस बढ़ा दिए. तो प्राइस बढ़ाने से क्या हुआ? प्रोड्यूसर्स के पास प्रॉफिट्स आने लगे. सिंपल. लॉस किसका हुआ? कंज्यूमर का. क्योंकि कंज्यूमर को क्या हुआ, ज़्यादा डिमांड होने की वजह से कंज्यूमर्स को अब ज़्यादा प्राइस पे करना पड़ रहा है. पहले प्राइस कम था लेकिन डिमांड बढ़ते ही प्राइसेस बढ़ गए और कंज्यूमर को ज़्यादा प्राइस पे करना पड़ रहा है. पहले जिस चीज़ के आप 100 देते उसके अब आपको 150 देने पड़ रहे हैं. इसी वजह से कंज्यूमर आर द लूजर्स इधर. ठीक है, कंज्यूमर्स आर एट लॉस. फिर रियल वेज डिक्लाइन हो रहे हैं. रियल वेज क्या होता है? रियल वेज आपका हो गया जो ओरिजिनल वेज है आपका अपॉन प्राइस. तो जब आपका प्राइस बढ़ गया है तो रियल वेज कम हो गया, जो रियल आप स्पेंड कर पा रहे हो. जैसे पहले आपके पास 100 रुपीज थे और 100 रुपीज में आप पेन लेते थे, पेन का प्राइस 10 था तो आप 10 पेन लेते थे. ठीक है, अब क्या हुआ, आपके पास 100 ही रुपीज है टोटल और पेन का जो प्राइस है वो 20 हो गया. तो जहां पहले 10 पेन लेते थे वहां अब आप 5 पेन ले पा रहे हो. क्यों? क्योंकि पेन का प्राइस बढ़ गया. तो प्राइस बढ़ने की वजह से जो रियल वेज है या जो रियल चीज आप खरीद पा रहे थे वो कम हो गई. ऐसे ही रियल वेज आपका कम हो गया. अब जब रियल वेज कम होता है तो क्या होता है, यूनियन वाले डिमांड करते हैं कि भाई वेजेस बढ़ाओ, वेजेस बढ़ाओ, कि इतने वेजेस में पहले हम लोग इतना खरीद लेते थे, अब तो उतने ही वेजेस में प्राइस बढ़ गए हैं क्योंकि राशन के, तो हम लोग वीक भी नहीं ले पाते, राइस भी नहीं ले पाते, हमारी फैमिली का काम नहीं चल पाता. तो उससे क्या होता है, वो बोलते हैं वेजेस बढ़ाओ. और वेजेस बढ़ाने से प्रोडक्शन में क्या होता है, अगर आप वेज ज़्यादा दे रहे हो, आपकी लेबर को आप पहले 1000 रुपये देती थी एक फर्म, अब आप उसे इनकम में 2000 दे रहे हो, आपकी कॉस्ट बढ़ गई, नहीं बढ़ गई, प्रोडक्शन की कॉस्ट बढ़ जाती है. ठीक है, ऐसे ही नो चेंज इन एम्प्लॉयमेंट. एम्प्लॉयमेंट में चेंज नहीं आता. क्यों? हम ऑलरेडी फुल एम्प्लॉयमेंट पे थे, तो डिमांड बढ़ने की वजह से कहाँ से चेंज लाएं? ऑलरेडी हमारे जो लेबर थी वो फुल एम्प्लॉयमेंट पे थी, जिन्हें काम चाहिए था उनके पास, सबके पास काम है, कोई है ही नहीं जो बेरोजगार बैठा है, तो काम कैसे दें, एम्प्लॉयमेंट कैसे बढ़ाएं? तो एम्प्लॉयमेंट में चेंज नहीं आता. सिमिलरली राइज इन आउटपुट तभी होगा अगर अनएम्प्लॉयमेंट है. अनएम्प्लॉयमेंट है ही नहीं तो फिर राइज इन आउटपुट भी नहीं होगा. आपकी इकोनॉमी में कुछ कुछ ऐसा होगा कि आप वापस पुराने वाले पॉइंट पे आ जाओगे. ओके, ये था आपका एक्सेस डिमांड की प्रॉब्लम. ये एक प्रॉब्लम थी जिससे इन्फ्लेशन हो रही है. ओके, अब हम डेफिशिएंट डिमांड समझेंगे. डेफिशिएंट अपने आप में ही वर्ड समझा रहा है, कम डिमांड. जितनी डिमांड होनी चाहिए, जितनी सप्लाई है उतनी डिमांड नहीं है. ठीक है, ग्राफ से आप ये समझिए. अभी भी ब्लू लाइंस पे फोकस करना. AD इज इक्वल टू AS, F पे ये आपका फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल ऑफ आउटपुट हो गया. अब अचानक से क्या हुआ, मार्केट में डिमांड कम हो गई, आपकी एग्रीगेट डिमांड टोटल कम हो गई. क्यों कम हुई? इन्वेस्टमेंट कम हो गई. अब यहाँ पे भी चेंज इन इन्वेस्टमेंट ही आया है लेकिन ये नेगेटिव है, यानी इन्वेस्टमेंट कम हुई है. और जितनी इन्वेस्टमेंट कम हुई आपकी, उतना ही पैरेलल शिफ्ट आपके AD में आ गया. और डॉटेड लाइन देखो, AD नीचे चला गया. यहाँ पे AD ऊपर गया था क्योंकि इन्वेस्टमेंट बढ़ गई थी, यहाँ AD नीचे आया है क्योंकि इन्वेस्टमेंट कम हो गई है. तो फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल पे अब वापस आओ. पहले आप यहाँ थे, अब आप यहाँ हो. पुराने AD पे यहाँ थे, नए AD पे यहाँ हो. ये जो डिफरेंस है आपका FG, दिस इज नथिंग बट डिफ्लेशनरी गैप. फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल पे आपकी एग्रीगेट, ये जो नई एग्रीगेट डिमांड है ये कम है, सप्लाई ज़्यादा है. तो जो आपके पास स्टॉक है अनसोल्ड गुड्स का, उसको खाली करने के लिए आप उसके प्राइसेस कम करोगे तो ही लोग उसको डिमांड करेंगे, वरना कोई डिमांड है ही नहीं. और प्राइसेस कम करते ही क्या होगा, डिफ्लेशन. ओके, तो ये आपको समझाता है डिफ्लेशनरी गैप. बिल्कुल इसका उल्टा है, ऑपोजिट है, फिर भी हम लोग एक बार रीड करते हैं फॉर अ बेटर अंडरस्टैंडिंग. मीनिंग क्या है, AD लेस देन AS एट फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल. फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल ये रहा, फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल पे AD इज लेस देन AS. ठीक है, ये मीनिंग हो गया आपका डेफिशिएंट डिमांड का. AD फॉल्स एंड AD कर्व शिफ्ट डाउन. AD फॉल हुआ और AD कर्व नीचे शिफ्ट हो गया. सेकंड पॉइंट भी क्लियर. डिफ्लेशनरी गैप इज एक्सटेंट ऑफ डिफरेंस बिटवीन न्यू लोअर AD एंड ओरिजिनल AD एट फुल एम्प्लॉयमेंट. फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल की जब भी बात होती है यहाँ आ जाओ. अब डिफ्लेशनरी गैप क्या हो गया, जो नया AD है और जो पुराना AD है उसका डिफरेंस, ये हो गया डिफ्लेशनरी गैप. थर्ड पॉइंट भी हमारा क्लियर. यहाँ पे डेफिशिएंट डिमांड एक्सप्लेन्स डिफ्लेशन.
डेफिशिएंट डिमांड मतलब डिमांड कम है, सप्लाई बहुत ज्यादा है, तो जो अनसोल्ड गुड्स हैं उनको तभी आप बेच पाओगे जब आप उसका प्राइस कम करोगे, वरना सेम प्राइस पे तो उसकी कोई डिमांड नहीं आ रही है, यानी डिफ्लेशन. ओके, एक्सप्लेन्स डिफ्लेशन. इसी से हमें क्लियर हुआ कि प्राइस रिड्यूस हो रहे हैं, ये पॉइंट तो क्लियर है, तभी डिफ्लेशन हो रही है. प्रोड्यूसर्स कोई प्रॉफिट नहीं कमा रहे हो क्योंकि प्राइस कम करने पड़ रहे हैं प्रोड्यूसर को, तो प्रोड्यूसर कोई प्रॉफिट नहीं कमा रहे. कौन गेन कर रहा है? हम लोगों को जो पेन पहले 10 रुपए में मिल रहा था तो हम 100 में 10 पेन ले पा रहे थे, अब वो पेन 5 का हो गया, अब हम सेम 100 रुपए में 20 पेन ले पा रहे हैं. फायदा किसका हुआ? हमारा, कंज्यूमर्स का. ओके, कंज्यूमर्स आर द गेनर्स. देन फॉल इन लेवल ऑफ नेशनल इनकम. जब प्राइजेस कम होंगे तो नेशनल इनकम को अगर हम सिंपल टर्म्स में प्राइस इनटू क्वांटिटी भी करें, प्राइस अगर कम हो गया तो नेशनल इनकम आपकी क्या हो रही है? कम हो रही है. ठीक है, ये भी समझ आता है. एम्प्लॉयमेंट में क्या हुआ? कम हो गई एम्प्लॉयमेंट, अब कम हो गई क्योंकि प्रोड्यूसर्स ने कहा कि पहले हमें अनसोल्ड गुड हमारे पास इतने हैं, इनको बेचना है, तो मैं 4 लेबर क्यों लगाऊं जब उतना काम अब 3 लेबर में हो सकता है. तो नौकरी किसकी गई? 1 लेबर की. ओके, ऐसे ही जब नौकरी गई तो फॉल इन एम्प्लॉयमेंट आ गया. हम फुल एम्प्लॉयमेंट पे थे लेकिन अब फिर से बेरोजगारी शुरू हो गई. ऐसे ही फॉल इन आउटपुट. आउटपुट जो आप बनाते थे, अब आपके पास ऑलरेडी अनसोल्ड स्टॉक इतना पड़ा है, उसको पहले खाली करोगे या फिर नया आउटपुट बनाओगे? तो नया आउटपुट ऑटोमेटिकली कम बनाओगे. आप कहोगे कि मेरे पास जो पहले से बची हैं चीजें मैं उसको तो बेच लूं, गोदाम तो खाली करें, उसके बाद नया माल बनाएंगे. सिंपल लैंग्वेज तो सिंपल एक्सप्लेनेशन. ओके, ये आपका क्लियर हो गया. डेफिशिएंट डिमांड, एक्सेस डिमांड, हमने पड़ी प्रॉब्लम. ये थी इकोनॉमी में इक्विलिब्रियम जो स्टेट होनी चाहिए, जो हमारा ब्लू ग्राफ होने चाहिए, लेकिन ये ब्लैक डॉटेड लाइन बता रही है कि प्रॉब्लम्स क्या है. अब इन प्रॉब्लम के कोई सोल्यूशन नहीं हो सकते? बिल्कुल हो सकते हैं. अब हम इनके सोल्यूशंस देखेंगे, और सोल्यूशंस भी ना दो तरह के लोग कर सकते हैं. या तो गवर्नमेंट कहेगी चलो मैं अपने हाथ में कमांड लेती हूँ और मैं काम करती हूँ. ओके, आई एम बीइंग द गवर्नमेंट, आई से आई टेक कमांड एंड आई टेक चार्ज इन माई हैंड एंड आई विल सॉल्व द प्रॉब्लम. सो व्हेन गवर्नमेंट विल सॉल्व द प्रॉब्लम, गवर्नमेंट के पास क्या मेजर्स होते हैं सॉल्व करने के? या तो टैक्सेस या फिर गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर. गवर्नमेंट क्या करती है? अपना कमाई करती है गवर्नमेंट टैक्स लेके, और खर्चा करती है पॉलिसी मेजर्स. जो गवर्नमेंट स्पेंडिंग होती है पब्लिक एक्सपेंडिचर होता है एक तरीके के. डिफेंस पे खर्चा कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं? कंट्री की सेफ्टी के लिए. पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पे खर्चा कर रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहे हैं, पॉलिसीज ला रहे हैं, किसके लिए? कंट्री के लिए. तो गवर्नमेंट के पास ये दो तरीके हैं. तो जो गवर्नमेंट तरीका अपनाती है या जब गवर्नमेंट पिक्चर में आती है प्रॉब्लम सॉल्व करने, उसको कहते हैं फिस्कल मेजर. फिस्कल टर्म ही गवर्नमेंट के लिए यूज होता है. ठीक है, लेकिन हो सकता है गवर्नमेंट शांत बैठी रहे, गवर्नमेंट का मन ना करे, या गवर्नमेंट काम नहीं कर रही है और इकोनॉमी में प्रॉब्लम बढ़े जा रही है. तो ऐसे में क्या होगा? जो हमारा सेंट्रल बैंक है, हमने मनी चैप्टर और बैंकिंग चैप्टर जब कर रहे थे, ओके, जो लास्ट टू लास्ट वीडियो थी, आपको लिंक मिलेगा नीचे. अगर आपने नहीं देखी है ना तो आप अभी यहीं पर रोकिए और पहले वो कवर करके आइए, बैंकिंग वीडियो. बिकॉज उस वीडियो में सेंट्रल बैंक क्या होता है, कमर्शियल बैंक क्या होता है, फिर सेंट्रल बैंक के फंक्शंस क्या होते हैं, उसमें हमने ऑलरेडी ये सब पढ़ लिया. ये सब मैंने बस यहाँ इन्फॉर्मेटरी हेल्प के लिए लिखा है आपके लिए, कि आप जब देख रहे वीडियो तो आपको सब याद आ जाए, आप रिकॉल कर लें कि फिस्कल पॉलिसी, मॉनिटरी पॉलिसी में सेंट्रल बैंक कैसे कैसे प्रॉब्लम सॉल्व करता है. बट इन डिटेल एक्सप्लेनेशन उस वीडियो में है सारा, आपको वहां मिलेगा. तो जब भी आरबीआई अपने हाथ में कमांड ले रहा है, आरबीआई को दिख रहा है गवर्नमेंट कुछ नहीं कर रही, फिस्कल मेजर कोई नहीं ले रही, या मे बी हो सकता है गवर्नमेंट ले चुकी हो फिस्कल मेजर बट उनके फिस्कल मेजर हेल्प नहीं कर रहे, तो आरबीआई ने अपने हाथ में कमांड ली. आरबीआई जब कमांड लेता है और जब आरबीआई अवेलेबिलिटी ऑफ क्रेडिट चेंज करता है, उसको कहते हैं मॉनिटरी मेजर. ओके, तो आरबीआई जो करता है उसको मॉनिटरी, हम इसको देखते हैं फिस्कल मेजर. जब गवर्नमेंट चेंज कर रही है, जब गवर्नमेंट प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश कर रही है, तो या तो वो टैक्सेस चेंज करेगी, ठीक है, या फिर वो अपना एक्सपेंडिचर में चेंज करेगी. गवर्नमेंट के पास ये दो ही तरीके हैं, गवर्नमेंट के पास इससे ज्यादा कोई तरीका नहीं है, गवर्नमेंट के पास ये दो ही तरीके हैं. और टैक्सेस में भी वो डायरेक्ट टैक्स भी चेंज कर सकती है, इनडायरेक्ट टैक्स भी चेंज कर सकती है, राइट, एंड एक्सपेंडिचर चेंज कर सकती है. ये सिंपल है गवर्नमेंट. लेकिन अगर गवर्नमेंट अपने हाथ में नहीं ले रही तो चार्ज लिया आरबीआई ने. आरबीआई के पास मेजर है क्वांटिटेटिव क्वालिटेटिव. हमने पढ़ा था क्वांटिटेटिव हो गया, जो अगर आरबीआई कोई भी मेजर अपनाएगी वो पूरी इकोनॉमी को चेंज करेगा, पूरी इकोनॉमी पे फर्क डालेगा. क्वालिटेटिव हो गया जो सिलेक्टिव सेक्टर पे फर्क डालेगा, या किसी एक स्पेसिफिक डायरेक्शन में जो अपना क्रेडिट है वो रेगुलेट करेंगे. लेकिन पूरी इकोनॉमी में क्रेडिट चेंज करने के लिए
क्वांटिटेटिव मेजर होता है. ओके, क्वांटिटेटिव में भी हमने पढ़ा है बैंक रेट चेंज कर सकती है आरबीआई, ओपन मार्केट ऑपरेशन कर सकती है, लीगल रिजर्व रेशियो चेंज कर सकती है. उसमें भी हमने देखा था कि यहाँ पे कैश डिपॉजिट मतलब क्रेडिट वाला आता है, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो आता है आपका, ये सारी चीज़ें आती हैं. क्वालिटेटिव में आपका मार्जिन रिक्वायरमेंट, रैशनिंग ऑफ क्रेडिट, मॉरल सुएशन, ये सब आता है. ये सब डिटेल में हमने उस वीडियो में कवर किया हुआ है कि ये है क्या. ओके, लेकिन ये यूज़ कैसे होता है ये हम आगे देखेंगे, राइट. और मेजर्स टू करेक्ट जब होते हैं, जब आपका अपना हम फोकस लाते हैं, ये तो हमने देखा कि कौन कैसे हेल्प कर सकता है. या तो गवर्नमेंट हेल्प कर सकती है, आरबीआई हेल्प कर सकती है. ठीक है, हम वापस अपनी प्रॉब्लम पे आते हैं कि हमें प्रॉब्लम क्या है. हमें प्रॉब्लम है एक्सेस डिमांड की. अगर हमारे एक अगर आप इतना समझ लोगे ना, अभी ये पॉइंट आपको समझ आ गया ना ये पूरा, तो आपको आगे का बहुत ईजी लगेगा. इट वुड बी लाइक अ केक वॉक फॉर यू. तो ये बहुत ध्यान से सुनना. यहाँ पे हमने अभी अपने हाथ में प्रॉब्लम ली एक्सेस डिमांड की. हमारी इकोनॉमी में डिमांड ज़्यादा है, अचानक से ज़्यादा हो गई है एग्रीगेट सप्लाई से. ठीक है, तो इकोनॉमी में क्या प्रॉब्लम देखी हमने, जब एक्सेस डिमांड हो जाती है तो प्राइसेस बढ़ाने पड़ते हैं, क्योंकि सप्लाई आपके पास उतनी है. अचानक से सप्लाई तो जो हो रही थी, डिमांड बढ़ गई, लोगों ने मांगना ज़्यादा शुरू कर दिया. तो आपने कहा जब सप्लाई लिमिटेड है तो आप उसी के प्राइसेस बढ़ा दोगे. ओके, जब आपने उसके प्राइसेस बढ़ा दिए तो इन्फ्लेशन आ गई मार्केट में. तो अब हमें क्या करना है, प्राइसेस बढ़ा दिए, हमें ना एक्सेस डिमांड क्यों हो रही होगी. अच्छा, सिंपल है. आप अचानक से आप कुछ भी डिमांड कर रहे थे, कोई लग्जरी आइटम ले लेते हैं आप, मे बी आपको चॉकलेट्स पसंद है, आपने अचानक से चॉकलेट्स की डिमांड बढ़ा दी. क्यों बढ़ाई होगी, आपको पॉकेट मनी ज़्यादा मिलने लगी होगी ना, तो वो एक्स्ट्रा पॉकेट मनी में आपने सोचा चलो यार मैं ज़्यादा चॉकलेट खाती हूँ. ओके, तो आपने एक्सेस डिमांड तभी हो रही है इकोनॉमी में जब इकोनॉमी में पैसा ज़्यादा पहुँच गया. क्या बोला मैंने, दोबारा से इस पर बहुत ध्यान देना है. डिमांड ज़्यादा, एक्सेस डिमांड मतलब सप्लाई तो उतनी है, डिमांड बढ़ गई है, और डिमांड कंज्यूमर्स तभी करते हैं जब उनके पास पैसा है. पैसा नहीं होगा तो आप कुछ मांगोगे ही नहीं. पैसा ज़्यादा जैसे ही आएगा आप डिमांड करनी शुरू कर दोगे. तो एक्सेस डिमांड मतलब मार्केट में पैसा ज़्यादा पहुंच गया है तो प्रॉब्लम है. ये प्रॉब्लम सॉल्व कैसे करें, मार्केट से वो एक्स्ट्रा पैसा निकाल लो, राइट. दैट मींस रिस्ट्रिक्ट अवेलेबिलिटी ऑफ क्रेडिट. क्रेडिट इज नथिंग बट मनी. आप मनी अज्यूम करो तो रिस्ट्रिक्ट अवेलेबिलिटी ऑफ मनी. मनी की जो अवेलेबिलिटी है उसको रिस्ट्रिक्ट कर दो, उसको कम कर दो. वापस से जो एक्सेस हो गई है उसको कम कर दो, क्योंकि अभी लोगों के पास पैसा ज़्यादा पहुंच गया इसलिए वो डिमांड ज़्यादा कर रहे हैं. ठीक है, तो उसके लिए क्या होता है, मेक क्रेडिट कॉस्टलियर. मतलब जो आप जो बैंक्स क्रेडिट दे रहे हैं ना, क्रेडिट मतलब जो आपको लोन दे रहे हैं बैंक्स, वो कॉस्टलियर कर दें, यानी वो महंगे कर दें. यानी अब आपको लोन लेने के लिए जो बैंक को इंटरेस्ट देना पड़े वो बढ़ा दें, कि आपके लिए लोन लेना इतना महंगा हो जाए कि आप अगर घर लेने जा रहे हो और आप बैंक के पास लोन लेने गए थे तो अब उन्होंने लोन पे इतना इंटरेस्ट कर दिया कि आप घर लेने का आइडिया ही ड्रॉप कर दो. अभी ऑटोमेटिकली डिमांड कम हो गई. ठीक है, रिस्ट्रिक्ट अवेलेबिलिटी ऑफ क्रेडिट, मेक क्रेडिट कॉस्टलियर, और इसको कहते हैं डियर मनी. डियर मनी मतलब जब आप जो ले पैसा है जो आपका वो महंगा हो जाए. पैसा भी महंगा होता है, जो क्रेडिट आप ले रहे हो वो महंगा हो जाए. ओके, सिमिलरली डेफिशिएंट डिमांड का प्रॉब्लम है अब आपके हाथ में. डेफिशिएंट डिमांड मतलब आपकी डिमांड कम है, आपकी सप्लाई ज़्यादा है. इकोनॉमी में डिमांड कम हो रही है और सप्लाई ज़्यादा हो रही है. तो डिमांड कम होने का क्या मतलब है, लोगों के पास पैसे की कमी हो गई है. कोरोना के टाइम पे डिमांड कम हो गई थी. क्यों हो गई थी, क्योंकि बहुत लोगों की जॉब्स चली गई थी, कोई इनकम नहीं आ रही थी, इसलिए डिमांड भी कम हो गई. तो डिमांड कम होने का क्या मतलब है कि पैसे कम हो गए हैं इकोनॉमी में. तो सॉल्यूशन क्या है, सॉल्यूशन ये है कि आप इकोनॉमी में पैसे दे दो. आप लोगों को पैसे, अच्छा आपके साथ क्या है, सप्लाई 100 गुड्स की हो रही है, डिमांड 50 गुड्स की आ रही है. अब आप इकोनॉमी में पैसा दे दो ताकि उनके पास एक्स्ट्रा पैसा आए और वो वापस अपनी डिमांड 100 पे ले आए, ताकि डिमांड इज इक्वल टू सप्लाई हो जाए. ओके, तो डेफिशिएंट डिमांड मतलब इकोनॉमी में पैसे की कमी पड़ गई है तभी डिमांड कम हुई है. तो इकोनॉमी में पैसा दे दो, एक्सपैंड अवेलेबिलिटी ऑफ क्रेडिट, विच इज मेक क्रेडिट चीप, सस्ता कर दो, लोन सस्ता कर दो. ताकि अब अचानक से क्या हुआ, अगर आपको एक दिन ऐड दिखे आपका बहुत टाइम से घर लेने का मन है,
आपको एड दिखी न्यूज़पेपर में कि अचानक से लोन आप जो लेते थे उस पर जो आपको बैंक को इंटरेस्ट देते थे वो पहले 10% था, इसलिए आप नहीं लोन ले रहे थे कि लोन भी महंगा लग रहा था आपको लेना, आपके पास नहीं थे इतने पैसे। अचानक से आपने देखा कि उन्होंने इंटरेस्ट रेट अपना कम कर दिया, 8% कर दिया। आपने कहा ये तो सस्ता हो गया, लोन लेने पे अब मुझे कम इंटरेस्ट देना पड़ेगा, तो बहुत अच्छा टाइम है घर लेने के लिए। तो अगर आप नहीं भी ले रहे थे तो बैंक ने इंड्यूस कर दिया वो आपके अंदर, इंटरेस्ट रेट कम करते ही बैंक ने आपको एक इंसेंटिव दे दिया, जाओ घर लो, लोन लो। यानी बैंक फ्लोट करना चाह रहा है पैसा इकोनॉमी में कि आओ, लोगों को बोल रहा है कि आओ मुझसे लोन लो, मैंने कम कर दिया, आप लो, आप पैसा लो, आपको पैसा दे रहे हैं कि आप उसे खर्चो इकोनॉमी में, ताकि डिमांड जो है वो वापस से सप्लाई के इक्वल हो जाए, अभी कम है। ठीक है, ये एस्पेक्ट अगर आपको क्लियर है तो अब आपको आगे कुछ दिक्कत नहीं आनी। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है बेसिकली कि मार्केट में अगर ज्यादा डिमांड है वो इसीलिए है क्योंकि आपके पास ज्यादा पैसा है। मार्केट छोड़ो, आपकी बात करता है, आप अगर कोई चीज ज्यादा डिमांड कर रहे हो वो इसीलिए कर रहे हो क्योंकि आपके पास पैसा ज्यादा है। अगर मुझे चाहिए आप वो डिमांड कम कर दो वापस से, तो वो मैं आपसे अगर एक्स्ट्रा पैसा ले लूं तो आप वापस से कम डिमांड करोगे, सिंपल। ऐसे अगर आप कम डिमांड कर रहे हो, अगर आप कम डिमांड कर रहे हो तो मुझे पता है कि आपके पास पैसे कम है, अगर मैं आपको एक्स्ट्रा पैसे दे दूं इसका मतलब कि आप डिमांड वापस से ज्यादा करने लगोगे। अपने ऊपर एग्जाम्पल सेट करके देखो, बहुत इजीली ये पूरा कॉन्सेप्ट आपको क्लियर रहेगा। ठीक है, अब हमने क्योंकि ये वाला कॉन्सेप्ट देख लिया अपना, तो अब हम इसमें ये देखेंगे, बस हमने ये समझ लिया कि फिस्कल मेजर क्या है और मॉनेटरी मेजर क्या है। ठीक है, और ये होता क्या है ये तो हमने लास्ट वीडियो में देखा था, लेकिन अब हमें देखना है ये एक्सेस डिमांड और डेफिशिएंट डिमांड की प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करता है। ठीक है, तो हमारी जो प्रॉब्लम है, हमने वापस से प्रॉब्लम ऊपर रख ली। जब भी हम कोई केस या मैथ्स पढ़ी होगी, कोई हमारे पास प्रॉब्लम आती है ना, तो हम सबसे पहले ये समझते हैं कि क्या होना चाहिए, क्या प्रॉब्लम है और अब उसका सोल्यूशन कैसे आएगा। हमने देख लिया होना क्या चाहिए इकोनॉमी में, एग्रीगेट डिमांड इक्वल टू एग्रीगेट सप्लाई होनी चाहिए, आउटपुट फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल पे होना चाहिए, ये होना चाहिए। नेक्स्ट स्टेप आया था कि लेकिन ये ऐसा नहीं है तो क्यों नहीं है, प्रॉब्लम क्या है इकोनॉमी में। हमने पढ़ा डेफिशिएंट डिमांड, एक्सेस डिमांड, ये प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम सॉल्व कौन कर सकते हैं, हमने उनको ढूंढा फिर, कि अब हमें पता चल गया क्या होना चाहिए, क्या प्रॉब्लम है, और प्रॉब्लम है तो अब भाई कोई सोल्यूशन भी होगा, लेकिन कौन देगा वो सोल्यूशन। हमने ढूंढा कौन हमारी हेल्प कर सकता है, हमें पता चला कि गवर्नमेंट या आरबीआई हमारी हेल्प कर सकते हैं। गवर्नमेंट कर सकती है फिस्कल मेजर के थ्रू और आरबीआई कर सकता है मॉनेटरी मेजर के थ्रू। चलो अब हमें लोग भी मिल गए जो हमारी मदद करेंगे प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए। अब ये हमारी प्रॉब्लम सॉल्व कैसे करेंगे या सोल्यूशन क्या है, लास्ट पार्ट है हमारा ये। ओके, तो अब हम एक्सेस डिमांड देखेंगे और मॉनेटरी मेजर यानी आरबीआई कैसे हेल्प कर रहा है। पहले हम आरबीआई देखेंगे फिर हम गवर्नमेंट देखेंगे। ठीक है, दो लोग हेल्प कर सकते हैं ना, तो हम ये समझेंगे दोनों कैसे कैसे हेल्प कर सकते हैं इंडिविजुअली। तो मॉनेटरी मेजर्स यानी एक्सेस डिमांड, ज्यादा डिमांड, ज्यादा डिमांड मतलब क्यों कर रहे हो आप ज्यादा डिमांड, क्योंकि आपके पास पैसा ज्यादा है। यानी आरबीआई का एम क्या है, जो आपके पास ज्यादा पैसा है वो वापस ले ले, ताकि आप डिमांड अपने आप करनी कम कर दो। फाइन, तो आरबीआई क्या कोशिश करेगा कि आरबीआई पैसा इकोनॉमी से निकाल ले, ताकि अभी जो ज्यादा डिमांड कर रहे हैं लोग, पैसा ही नहीं बचेगा तो करेंगे कहां से। ओके, तो आरबीआई बैंक रेट, बैंक रेट है जिस रेट पे कमर्शियल बैंक आरबीआई से उधार लेते हैं, कमर्शियल बैंक लेते हैं, आरबीआई वो बढ़ा देगा। तो क्या होगा, आरबीआई ने रेट बढ़ा दिया तो कमर्शियल बैंक आरबीआई के पास आना बंद कर देंगे पैसा लेने। कमर्शियल बैंक पैसा नहीं लेंगे तो वो हमें पैसा नहीं देंगे, अपने आप मार्केट में पैसा कम हो गया। ओपन मार्केट ऑपरेशन, ओपन मार्केट ऑपरेशन मतलब आरबीआई ने सिक्योरिटीज मार्केट में सेल कर दी, सेल करी सिक्योरिटीज, हमने पेपर समझी थी, सिक्योरिटी को एक पेपर समझो। तो क्या हुआ, आरबीआई ने मार्केट में सिक्योरिटीज बेच दी, यानी पेपर बेच दिया, पेपर के बदले पैसे ले लिए, पैसे अपने पास रख लिए, पेपर से क्या कर लोगे आप, है ना। तो फिर आपकी डिमांड ऑटोमेटिकली कम हो गई। ऐसे ही लीगल रिजर्व रेशियो, कैश रिजर्व रेशियो, आपका क्या है, कैश कितना रखना है कमर्शियल बैंक ने, आरबीआई ने बढ़ा दिया, तो फिर क्या हुआ, कमर्शियल बैंक को अब अपने पास कैश में ज्यादा रिजर्व रखना पड़ेगा, तो यानी हमें देने के लिए पैसा ऑटोमेटिकली कम हो गया। ऐसी स्टैचुटरी लिक्विडिटी रेशियो, इसका क्या हो गया, आरबीआई ने ये भी बढ़ा दिया, अब कमर्शियल बैंक को अपने पास ज्यादा असेट्स रखनी पड़ेंगी, तो ऑटोमेटिकली हमें देने के लिए पैसा फिर से कम हो गया। अब मार्जिन रिक्वायरमेंट, मार्जिन रिक्वायरमेंट मतलब आप कोई लोन लेने जा रहे हो और उसके बदले बैंक को अपनी सिक्योरिटीज दे रहे हो, उनकी वैल्यू का डिफरेंस,
आरबीआई ने कहा यह ज्यादा होना चाहिए, यानी अगर आप लोन लेने जा रहे हो तो अगर आप 1000 का लोन लेने जा रहे हो तो आप कम से कम 1500 की सिक्योरिटीज रखो। तो आपने कहा इतने की तो मेरे पास है ही नहीं, ये मार्जिन बढ़ा दिया कि 500 का होना चाहिए, पहले 200 का था। तो पहले आप सिक्योरिटीज 1200 की भी रखते आपको 1000 का लोन मिल जाता, लेकिन अब आपको वही 1000 का लोन लेने के लिए 1500 की सिक्योरिटीज रखनी पड़ेंगी, यानी मार्जिन बढ़ गया, 500 का हो गया। तो आपने कहा नहीं ठीक है फिर मैं नहीं ले सकता क्योंकि मेरे पास इतना है नहीं। अपने आप ही आपने पैसा कम मांग लिया, कम हो गया, डिमांड कम हो गई मार्केट में, मार्जिन रिक्वायरमेंट बढ़ा के। मॉरल सुएशन में क्या हुआ, आरबीआई ने ना परसुएड करना शुरू कर दिया या इंक्रीज करना शुरू कर दिया प्रेशर टू ग्रांट क्रेडिट फॉर एसेंशियल पर्पस ओनली। यानी आरबीआई ने ये प्रेशर पुट किया कि सिर्फ एसेंशियल पर्पस जो है उसी पे क्रेडिट दो, उसके अलावा फालतू का क्रेडिट नहीं देना। अपने आप ही मार्केट में क्रेडिट फ्लो कम हो गया। आरबीआई ने ये सब किया, मॉनिटरी मेजर्स ये हो गए मार्केट में पैसा कम करने के। कम क्यों करना है, क्योंकि एक्सेस डिमांड की प्रॉब्लम सॉल्व करनी है। एक्सेस डिमांड मतलब इन्फ्लेशन की प्रॉब्लम सॉल्व करनी है। ये सारे मेजर्स हो गए इन्फ्लेशन की प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए। अपने आप ही डिमांड कम हो जाएगी, वापस सप्लाई के इक्वल आ जाएगी, तो अपने आप ही प्राइसेस भी कम हो जाएंगे और सारी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। ठीक है, अब गवर्नमेंट क्या कर सकती है इसी में, गवर्नमेंट क्या कर सकती है, रेवेन्यू पॉलिसी। रेवेन्यू मतलब टैक्सेस, गवर्नमेंट के रेवेन्यू। मैं गवर्नमेंट हूँ और मैं पूरी इकोनॉमी को चला रही हूँ, मैं पूरा इकोनॉमी का ख्याल रख रही हूँ, पूरे अपनी कंट्री का ख्याल रख रही हूँ, तो जो पैसा मैं खर्च रही हूँ मेरे पास भी तो कहीं से आ रहा है। कहाँ से आ रहा है, आप ही लोगों का है, टैक्सेस से आ रहा है। टैक्सेस मेरे रेवेन्यू है। ठीक है, तो रेवेन्यू पॉलिसी से क्या करेगी गवर्नमेंट, कहेगी कि टैक्स इंक्रीज कर देते हैं। टैक्स इंक्रीज करते ही क्या होगा, आपका इनकम टैक्स है, गवर्नमेंट ने वो इंक्रीज कर दिया रेट। तो अब आप अगर पहले 10,000 दे रहे थे टैक्स, अब आप वही 15,000 दे रहे हो, तो आपका सडनली बैठे बिठाए 5,000 टैक्स ज्यादा चला गया। तो वही 5,000 या तो आप इधर उधर खर्चा कर सकते थे, डिमांड बढ़ा सकते थे उसी 5,000 में, लेकिन अब वो 5,000 आपका टैक्स में चला गया। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, अपना रेवेन्यू तो बढ़ा लिया, और अपना रेवेन्यू बढ़ाते ही आपकी जो डिमांड के लिए एक्स्ट्रा पैसा आपके पास था वो आपसे ले लिया। सिंपल, अब आपके पास पैसा ही नहीं बचा। वो 5,000 अगर आपके पास होते तो शायद आप मॉल जाते, आप शर्ट खरीदते, आप अननेसेसरी चीजें खरीदते जो शायद आपको इस वक्त जरूरत नहीं है, लेकिन अब आपके पास वो पैसा ही नहीं बचा, गवर्नमेंट ने आपसे खींच लिया। तो अब आपके पास वो पैसा नहीं है, तो एक्सेस डिमांड नहीं है। ये हो गई गवर्नमेंट की रेवेन्यू पॉलिसी। एक्सपेंडिचर पॉलिसी मतलब गवर्नमेंट ने अपना एक्सपेंडिचर कम कर दिया। पब्लिक एक्सपेंडिचर कम करना मतलब आपके वेलफेयर के लिए जो गवर्नमेंट खर्चा कर रही थी, जैसे हम एग्जांपल लेते हैं, अगर गवर्नमेंट आप लोगों के लिए कोई इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने वाली थी तो क्या होता, अगर वो इंफ्रास्ट्रक्चर बन जाता तो फिर चलो मॉल तो गवर्नमेंट कोई भी एसेंशियल चीज के लिए कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर पार्क बना रही थी तो आपकी डिमांड बढ़ जाती, लेकिन अब वो चीज बनी ही नहीं तो आपकी डिमांड ही नहीं है। गवर्नमेंट ने एक्सपेंडिचर पब्लिक पे कम कर दिया। ओके, ये हो गया एक्सपेंडिचर पॉलिसी। नेट रिजल्ट हमने देखा है, बजट डेफिसिट क्या होता है, एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट का माइनस गवर्नमेंट के रेवेन्यू, जो डिफरेंस होता है खर्चा कितना कर रहे हैं और कमा कितना रहे हैं, एक्स्ट्रा जो खर्चा कर रहे हैं वो बजट डेफिसिट होता है। तो बजट डेफिसिट अगर हम देखें, एक्सपेंडिचर तो कम कर दिया, रेवेन्यू बढ़ा दिया यानी इनकम बढ़ गई, इनकम बढ़ते क्या हुआ, सरप्लस आ गया, यानी डेफिसिट नहीं रहा, कमी नहीं रही, तो डेफिसिट कम हो गया। यानी डेफिसिट जो, अगर डेफिसिट जब गवर्नमेंट के पास क्या है, पैसे की जब कमी पड़ती है, कमी कब होती है, जब गवर्नमेंट ज्यादा खर्चती है और इनकम कम आ रही होती है, ये जो डिफरेंस होता है डेफिसिट होता है। और इसको खत्म करने के लिए गवर्नमेंट डेफिसिट फाइनेंसिंग करती है, कहीं से वो पैसा बोरो करती है ताकि अपना डेफिसिट कम करे। तो वो भी करने की जरूरत नहीं पड़ी क्योंकि गवर्नमेंट ने मार्केट से पैसा इतना खींच लिया कि गवर्नमेंट के पास रेवेन्यू आ गए, डेफिसिट है ही नहीं उतना कि डेफिसिट फाइनेंसिंग करनी पड़े। सिंपल। अब यहीं पे हम प्रॉब्लम लेते हैं डेफिसिट डिमांड की, हमारी डिमांड जो है कम है, राइट? डिमांड कम क्यों, आपके पास पैसा कम है। मैं आपको पैसा दे दूंगी तो आपके पास डिमांड ज्यादा बढ़ा लोगे। वही 5,000 अगर आज आपके पास बैठे बिठाए, अभी आप वीडियो देख रहे हो, वीडियो देखते ही आपको कोई भी आपके पेरेंट्स में भी आपको 5,000 रुपीज पकड़ा दें और आपको बोले ओके एंजॉय विद दिस मनी, ये पॉकेट मनी से एक्स्ट्रा मनी है आपके लिए, क्या करोगे आप? आपने कोई एक्सपेक्ट नहीं किया था, आपके पास एक्स्ट्रा इनकम आ गई, तो अब आप क्या करोगे? आप डिमांड करोगे, कुछ तो डिमांड करोगे। नॉर्मल केसेस में आपको लगेगा अच्छा मुझे एक ईयरफोन लेने थे, अब मैं वो ईयरफोन ले लेता हूँ। अच्छा मैंने ये सोचा था, मैं अमेजोन पे कर रहे थे और मैंने अपनी कार्ट में ये ऐड किया था पर मैं खरीद नहीं पाया था क्योंकि मेरे पास पैसे नहीं थे, चलो मैं ये खरीद लेता हूँ। डिमांड बढ़ गई, पैसा दे दिया आपको,
यानी जो पहले डिमांड ही नहीं थी, आपको डिमांड बढ़ा दी पैसा देके, तो डेफिशिएंट डिमांड में यही हो रहा है। या तो आरबीआई आपकी हेल्प कर सकता है, आपको पैसा एक्स्ट्रा दे सकता है कि आप डिमांड बढ़ाओ, या गवर्नमेंट कर सकती है। आरबीआई कैसे कर सकता है? बैंक रेट डिक्रीज करके। बैंक रेट डिक्रीज करने से क्या हुआ, आरबीआई ने कमर्शियल बैंक को लोन देना है, और आरबीआई ने कमर्शियल बैंक को बोला आओ मुझसे लोन ले लो, मैं कम रेट में दे रहा हूँ। कमर्शियल बैंक ने लोन ले लिया और कमर्शियल बैंक ने वो पैसा हमें दे दिया। ओके, रेट कम हुआ इसीलिए लिया, रेट बढ़ता तो नहीं लेते। ऐसे ही ओपन मार्केट ऑपरेशन। अब आरबीआई ने सिक्योरिटी, सिक्योरिटी यानी पेपर, आपके पास एक कागज पड़ा है सिक्योरिटी का, आरबीआई ने वो आपसे ले लिया और आपको उसके बदले कैश दे दिया, तो कैश आते ही क्या करोगे, खर्चा करोगे, डिमांड बढ़ गई। उसके बाद लीगल रिजर्व रेशियो, आरबीआई ने कमर्शियल बैंक को बोला कि कैश रिजर्व रेशियो या स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो कम कर दो, यानी जो आपको कैश डब्बे में रखना है, आपने मेरी वीडियो देखी होगी तो आपको पता होगा रिजर्व में रखना है मतलब एक बॉक्स में रखना है, आपके पास होना चाहिए कंटिजेंसी सिचुएशंस के लिए, मजबूरी के लिए आपके पास पैसा होना चाहिए कमर्शियल बैंक के पास। आरबीआई ने कहा ये कम कर दो, इतनी रिक्वायरमेंट नहीं है। अगर आप अपने पास रिजर्व में पहले 20 रुपए रखते थे, अब 10 रुपए रखो, वो जो बाकी के 10 बचे वो भी पब्लिक को दे दो, लोन एक्सटेंड कर दो उसका। ओके, तो पैसे बढ़ा दिए इकोनॉमी में। मार्जिन रिक्वायरमेंट, वही आप गए 1000 का लोन लेने और 1500 की सिक्योरिटीज देनी पड़ रही थी उसके लिए, आपने कहा नहीं लेना, तो आपको बैंक ने कहा चलो ऐसा करो 1200 की सिक्योरिटी रख दो और 1000 का लोन ले जाओ। आपने कहा ठीक है तो बहुत अच्छा है, प्रॉफिट में है। पहले मुझे अगर 1500 देने पड़ते, 1500 की सिक्योरिटीज मैं नहीं दे पाता, लेकिन 1200 की मैं दे दूंगा। ओके, मार्जिन रिक्वायरमेंट कम कर दी। तो मार्जिन रिक्वायरमेंट कम करते ही आपके पास पैसा ज्यादा आ गया। मॉरल सिचुएशन, यानी आरबीआई ने कहा कि एसेंशियल पर्पस के लिए जो क्रेडिट होता था, अब जरूरी नहीं है सिर्फ एसेंशियल के लिए, ये ना पर्सुएड करना बंद कर दिया आरबीआई ने, कम कर दिया। आरबीआई ने कहा नहीं एसेंशियल ही नहीं, आप क्रेडिट और भी चीजों के लिए एक्सटेंड कर दो, इट्स ओके। तो यानी सिर्फ एसेंशियल के लिए नहीं होगा, बाकी चीजों के लिए भी आपको कैश मिल जाएगा। कैश मिलते ही क्या होगा, आपकी डिमांड बढ़ जाएगी। ओके, ये हो गया आरबीआई क्या मेजर लेती है। अब फिस्कल पॉलिसी, गवर्नमेंट कैसे आपकी हेल्प करती है आपके पास पैसा पहुंचाने के लिए। गवर्नमेंट या तो टैक्स रेट कम कर देगी, रेवेन्यू पॉलिसी में गवर्नमेंट अपना टैक्स रेट कम कर देगी। गवर्नमेंट बोलेगी कि ठीक है टैक्स जो है, आप अगर 10,000 देते थे, आप इनकम टैक्स 5,000 दो और बाकी का 5,000 यू एंजॉय। यू डिडंट एक्सपेक्ट कि गवर्नमेंट ऐसा करेगी और वो 5,000 रुपए जो पहले टैक्स में जाते थे अब सडनली आपके पास आ गए, आपकी जेब में, अब आप खर्चा करो उसे। ठीक है, तो गवर्नमेंट का ये रेवेन्यू पॉलिसी है टैक्स रेट कम करने का। देन एक्सपेंडिचर पॉलिसी, पब्लिक एक्सपेंडिचर बढ़ा देगी गवर्नमेंट। पब्लिक एक्सपेंडिचर मतलब आपके वेलफेयर के लिए या डिफेंस के लिए या और चीजों के लिए। एक्सपेंडिचर बढ़ाते ही क्या होगा कि कोई इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया गवर्नमेंट ने, आप उस पर खर्चा गवर्नमेंट ने किया, अब उसी में क्या हुआ, लोग लगाए, लेबर लगाई, एम्प्लॉयमेंट दी और फिर आप लोग भी आने लगे, तो जिस भी चीज का वो इंफ्रास्ट्रक्चर था उसकी डिमांड बढ़ गई। कोई गुड्स के लिए फैक्ट्री सेटअप की थी, एसेंशियल कोई भी एसेंशियल कमोडिटी के लिए फैक्ट्री सेटअप की थी, अब वहां पे वो खर्चा गवर्नमेंट ने दिया, एक्सपेंडिचर किया गवर्नमेंट ने, वो बढ़ा दिया, एक और फैक्ट्री सेटअप कर दी, तो लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिली उससे। एम्प्लॉयमेंट मिलते ही क्या हुआ, इनकम आई, इनकम बढ़ी ना इकोनॉमी में एम्प्लॉयमेंट मिलते ही, और ऐसे ही जिस गुड्स की वो फैक्ट्री थी उस गुड्स की भी डिमांड बढ़ गई। ओके, तो ऐसे गवर्नमेंट ने एक्सपेंडिचर पॉलिसी उसकी, नेट रिजल्ट क्या हुआ, बजट डेफिसिट एक्सपेंडिचर माइनस रेवेन्यू, एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट ने बढ़ा दिया, रेवेन्यू कम कर दिया, यानी बजट डेफिसिट बढ़ गया। गवर्नमेंट के साथ क्या हुआ, गवर्नमेंट ने एक तरफ तो पब्लिक पे खर्चा करना शुरू कर दिया ताकि आप लोग डिमांड ज्यादा करो, और दूसरी तरफ जो अपनी कमाई थी वो कम कर दी। आपके साथ क्या होगा, अगर आपको 10,000 इनकम मिलती हो, आप अचानक से खर्चा तो अपना बढ़ा दो और जो अपनी इनकम है, इनकम 10,000 मिलती थी आपको, आपका केस ही लेते हैं, आपको इनकम 10,000 मिलती थी, आपका खर्चा 8,000 का था, आपकी सेविंग 2,000 की थी, अचानक से आप अपनी इनकम तो कम कर दो, इनकम अब आपकी रह गई 8,000 और खर्चा आपका हो जाए 10,000। खर्चे बढ़ा दिए आपने अपने, गवर्नमेंट यही है, गवर्नमेंट ने एक्सपेंडिचर बढ़ा दिया और टैक्स कम करके अपना रेवेन्यू कम कर दिया, तो डेफिसिट में चली गई ना। डेफिसिट मतलब खर्चा ज्यादा हो रहा है, इनकम कम है, वो 2,000 कहां से ला रहे हो आप, 2,000 डेफिसिट है, और डेफिसिट को लाने के लिए आप बोरो कर रहे हो किसी से, बोरो मतलब डेफिसिट फाइनेंसिंग कर रहे हो। तो डेफिसिट फाइनेंसिंग जो आपको पहले नहीं करनी पड़ रही थी, पहले आपके पास इनकम 10,000 आ रही थी,
यानी टैक्स 10,000 के आ रहे थे और एक्सपेंडिचर पब्लिक पे आप 8 का कर रहे थे, 2,000 आप अपनी जेब में रख रहे थे, आपका सरप्लस था। लेकिन अब क्या हुआ, आपने अपना खर्चा तो बढ़ा दिया पब्लिक पे, 10,000 कर दिया, आपकी इनकम 8,000 हो गई, तो वो जो 2,000 है वो कहाँ से लाओगे? किसी से लोगे, उधार लोगे, बोरो लोगे। गवर्नमेंट भी यही करेगी, गवर्नमेंट डेफिसिट, ये डेफिसिट है 2,000, गवर्नमेंट डेफिसिट फाइनेंसिंग इंक्रीज कर देगी। तो ये गवर्नमेंट के मेजर्स हैं। तो आई थिंक अभी इससे आपको क्लियर हो गया है कि आरबीआई कैसे मदद कर रही है प्रॉब्लम सॉल्व करने में और गवर्नमेंट कैसे मदद कर रही है। तो ये वीडियो यहीं तक है, नेक्स्ट वीडियो में आपको थोड़ा सा बेटर जानने को मिलेगा केनेशियन थ्योरी क्या होती है, क्लासिकल थ्योरी क्या होती है, फुल एम्प्लॉयमेंट क्या होता है, या अनएम्प्लॉयमेंट इनवॉलेंट्री या वॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट क्या होती है। ये बहुत ही माइन्यूट से छोटे छोटे कॉन्सेप्ट हैं जो आपके, क्योंकि बुक में मेंशन है तो मैं बहुत शॉर्ट में आपको क्लियर कर दूंगी। अभी के लिए ये वाला चैप्टर आपका यहीं खत्म होता है, जहाँ पे आपने सीखा कि बेसिकली क्या सिचुएशन होनी चाहिए, लेकिन वो क्यों नहीं हो रही, प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम कौन सॉल्व करेगा, आरबीआई और गवर्नमेंट, और कैसे करेंगे, हमने ये भी सीख लिया। ओके, सो आई होप ये आपको क्लियर हो। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलना, एंड टिल द नेक्स्ट टाइम वी मीट, टेक केयर एंड बाय।